मेरे जिगर के छल्लो, कभी कभी हम बहुत अच्छे अच्छे मौके छोड़ देते हैं, लेकिन जिंदगी में दोबारा ऐसा मौका मिले तो कभी मत छोड़ना। देखो, लड़की की लो या औरत की लो, जवान की लो या बूढ़े की लो, मैं तो बोलूँगा जहाँ भी मिले, जिसकी भी मिले, बस लेते रहो। क्या पता यार कब किसकी दुआ काम आ जाए। और हाँ, लाइफ में ये जरूर याद रखना, मैं तो कहूँगा अपनी राह खुद चुनो और जो दिल कहे वही करो। अपने पीछे वालों को आगे मत जाने दो और जो आपके आगे है उससे आगे निकलो, तभी आप एक अच्छे रिक्शा वाले कहलाओगे। और हाँ, एक बात और यार, जिंदगी में सदा मुस्कुराते रहो, फैसले कम रखो और दिल से दिल मिलाते रहो। दर्द कैसा भी हो कोई गम ना करो, बस आयोडेक्स खरीदो और लगाते रहो।